बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे जी। अल्लाह का करम है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। देश परदेश से जितने भी बहन भाई मेरी वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह पाक उन सबको अपनी ज़ुबान में रखे। शुरू करते हैं जी आज का व्लॉग। और आज का व्लॉग जी बड़ा ही ज़बरदस्त है, क्योंकि आज हम बना रहे हैं दो बड़ी ही मज़ेदार सी डिशेज़ और फटाफट से बनाएंगे, आपके साथ दोनों रेसिपीज़ शेयर करेंगे। एक तो यहाँ पे बनने वाले हैं मज़ेदार से चिकन क्लब सैंडविच और उसके साथ साथ बनेगा यहाँ पे चिकन और अरवी का सालन बनेगा, और आपके साथ इंशाल्लाह दोनों रेसिपी जो है ना डिटेल से शेयर करेंगे। तो यहाँ पे ना मानो अभी कढ़ाई हवेली कर रही थी, क्योंकि दोपहर में ना इसने बनाई थी आलू अंडे वाली बिरयानी, बहुत ही मज़े की बनी थी। इसकी फुल रेसिपी इसके चैनल पे अपलोड हो चुकी है, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। मैं कमेंट सेक्शन में ना फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक जो है ना वो भी लगा दूंगी। तो चलिए जी आगे बढ़ते हैं, व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जी भांडे शांडे वेले कर लिए और उसके बाद ना चिकन मंगवाया था मैंने, और मानो से मैंने कहा था कि चिकन पहले धो के ना मैरिनेट कर दो, और अरवी जो है ना वो मैं साफ़ कर रही थी। सबसे पहले मैंने अदरक लहसुन छीलके से दिया ताकि मैरिनेशन हो जाए। उसके बाद जो है जी असी लागे सा वो कहते हैं ना छमाई दिया कुन्या क्योंकि अरवी को साफ़ करना ना मुझे पसंद बड़ी है, मेरे बच्चों को भी बड़ी पसंद है। हैदर नादेली सब शौक़ से खाते हैं, और इसी वजह से आए दिन दूसरे दिन ना हमारे घर में या तो अरवी बन रही होती है या तो रही, या फिर इनको रवा की फली जो है ना वो बड़ी पसंद है। लेकिन वो जब भी नाम लेते हैं मैं कहती हूँ ओ रहने दो, क्योंकि वो उसको साफ़ करना जो है ना मुझे बड़ा ही जो है मुश्किल लगता है। और वो ऐसा मतलब कि थका देने वाला काम है, और ये दोनों साथ फिर करवाते भी नहीं है कोई हेल्प, ये रख देते हैं। और फिर अम्मी, क्योंकि मैं दूसरे काम कर रही हूँ तो फिर अम्मी ने अकेले करना है, और ऐसे में अम्मी बहुत ज़्यादा थक जाते हैं वो करते करते। तो इसलिए ना फिर मैं बहुत कम वो मंगवाती हूँ, लेकिन वो सब्ज़ी जो है ना मुझे भी बड़ी पसंद है, बच्चों को भी बड़ी पसंद है। तो खैर जी यहाँ पे मैं सब्ज़ी बना रही थी, तो मानो से मैंने कहा कि फटाफट से मैरिनेशन कर दो। चिकन यहाँ पे धो लिया हमने, तो पहले उसे सिरका और नमक लगा के ना अच्छे से धो लिया, ताकि सारा ब्लड वगैरह जो है ना वो अच्छे से निकल जाए, वरना ना फिर वो काफ़ी देर लग जाती है उसे साफ़ करते हुए। तो इस तरह से ज़रा जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले इसमें डालना है 1 कप दही। दही को अच्छे से फेंट लेंगे ताकि उसमें कोई भी लम्स वगैरह ना रहें। अच्छे से फेंटा हुआ 1 कप दही शामिल करेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच जो है ना ब्लैक पेपर पाउडर का जाएगा, और उसके अलावा सुरख मिर्ची डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि हमने सालन भी बनाना था ना, तो इसलिए हमने यहाँ पे तकरीबन 1 से 1.5 चम्मच सुरख मिर्ची और आधा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर ली हैं, क्योंकि इसी मैरिनेशन के साथ ही हमारी अरवी भी जाएगी। अरवी के लिए हमने अलहदा से मसाला नहीं बनाना, इसी के साथ जो है ना वो हो जाएगी। तो नमक शामिल किया, गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा डाला है, गरम मसाला नहीं एक्चुअली ये भुना हुआ और कुटा हुआ ज़ीरा और भुना कुटा हुआ सूखा धनिया मिक्स है ये, तो वो शामिल किया। और उसके बाद हमने ना इसे अच्छे से मिक्स कर देना। आप कोशिश करें हाथों से कर लें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन यहाँ पे मानो कि हाथ पे लगी हुई है ना, इससे तो चम्मच से भी नहीं हो रहा था। फिर ये मेरे पास लेके गई, कहती रला तू सीधे हो। पहले इसने थोड़ी बहुत कोशिश की, लेकिन फिर इससे ना अच्छे से हो नहीं रहा था। फिर मेरे पास लेके गई, कहती अम्मी हाथ दुख रहा है आप कर दें, तो मैंने इसे वो मिक्स कर दिया। फिर ला के ना ये आप देख रहे हैं कि ये स्ट्रगल कर रही है अच्छी खासी, इससे हो नहीं रहा था। फिर ये लेके गई, कहती ये सही तरह मसाला नहीं लगा तो सिलाओ। और यहाँ पे जी फाइनली सब्ज़ी कट गई थी, और आज थोड़ी सी साफ़ हमें मिली थी फॉर अ चेंज अरवी, तो वो जल्दी साफ़ हो गई और मैं बड़ी खुश थी कि आज जल्दी काम निमट गया, वरना आधा दिन जो है ना मेरा उसमें निकल जाता है। तो अच्छा ये ना मुझे एक सिस्टर हैं, उन्होंने ना कमेंट सेक्शन में मुझसे कहा था कि आप ये जो नमक वगैरह लगाती हैं वो ना लगाया करें, वैसे ही बना के देखें। ये इतनी जो है ना उलझनों में आपको पड़ने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही आप अच्छे से इसे धो लें और बनाएं तो बड़ी अच्छी बनती है। मैंने कहा चले जी आज ट्राई करते हैं, और वाकई जी उन्होंने कहा था कि आप इस तरीके से बनाएं, आप
दुआएं देंगी। बिल्कुल जी, मैं दुआएं दे रही हूँ। वाकई जो है ना इस तरह से बड़ी ही ज़बरदस्त बनी थी। कोई नहीं पता चल रहा था कि हमने इसे नमक लगाया है। वो जैसे पहले हम करते हैं मधानी के साथ रिड़क रिड़क के इसकी सारी लेस निकालते हैं, कुछ नहीं किया। वैसे ही जस्ट मैंने ना अच्छे से इसे धो लिया था और उसके बाद इसे खुश्क होने के लिए थोड़ी देर रख दिया। फिर यहाँ पे मैंने ऑयल को गर्म किया है और मैं ना तल के बनाती हूँ, मुझे इस तरह से अच्छा लगता है, अच्छी लगती है। वैसे भी बन जाती है, जब मैं बीफ के साथ 1-2 दफ़ा मैंने बनाई है तो वैसे भी बनाई है बिना तले, तब भी वो अच्छी बनती है। लेकिन मुझे ना इस तरह से ज़्यादा मज़े की और ज़रा करारी सी लगती है, तो मैं इस तरह, क्योंकि मेरी अम्मी इस तरह बनाती थी तल के, तो मैंने उन्हें देखा है इस तरह बनाते हुए। हालाँकि मेरे ससुराल में इस तरह से नहीं बनती, वो ऐसे ही मसाला भून के बनाते थे। लेकिन ये मेरी अम्मी की रेसिपी है तो मैं इसी तरह से बनाती हूँ। कुछ चीज़ें होती हैं ना जो अम्मा की ज़्यादा अच्छी लगती हैं तो मुझे अम्मी की ये रेसिपी ज़्यादा पसंद है। तो जी इनको मैंने तल के निकाल लिया है। हल्की-हल्की आपने देखा ये सुनहरी होने लगी हैं, मतलब कि 70% तक ये कुक हो चुकी है। इसके बाद जस्ट ना एवें ही इसने गल जाना होता है, तो इसलिए ना मैंने इसे निकाल लिया है। अभी करेंगे आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पे सिर्फ मैंने ना प्याज को सौते करना है, बाकी सारा कुछ जो है ना, कोई जो है ना टमाटर वगैरह, कोई नमक मिर्च मसाला कुछ नहीं डालना। वो सारा जो चिकन में मैरिनेशन गई है ना, उसी के साथ सारा काम हो जाएगा। हमने यहाँ पे जस्ट प्याज को कुक करना है। आप चाहें तो, अगर आपको अरबी में बहुत ज़्यादा प्याज को ब्राउन करना या गोल्डन करना पसंद है तो आप उस हिसाब से बना सकती हैं। मैं जस्ट हल्का सा गोल्डन करती हूँ। जैसे प्याज में कलर आने लगता है ना, तो मैं जो है सब्ज़ी डाल देती हूँ। मुझे ज़्यादा पसंद है, अपनी अपनी पसंद होती है, अपना अपना तरीका होता है। मैं आप लोगों के साथ वो रेसिपी शेयर करती हूँ जिस तरह से मैं बनाती हूँ। हर घर का अपना तरीका होता है, हर घर की अपनी एक ऑथेंटिक रेसिपी होती है। और मैं कहती हूँ कि ये जो हमारी माएँ होती हैं ना, ये बड़े से बड़े शेफ़ को जो है ना टक्कर दे सकती हैं, क्योंकि हर घर की माँ की ना अपनी रसोई की अपनी ही रेसिपी होती है। और हर सिग्नेचर रेसिपी का सिग्नेचर तरीका होता है, सिग्नेचर मसाले होते हैं और मेजरमेंट्स डिफरेंट होती हैं। हर हाथ का अभी हमारे किचन में जो चीज़ बनती है ना, जब मानो बनाती है उसका टेस्ट जो है टोटली डिफरेंट होता है। जब मैं बनाती हूँ तो मेरा टेस्ट जो है वो टोटली डिफरेंट होता है। और इसी तरह से जब मेरी अम्मी बनाती थी तो उनका टेस्ट और होता था, जब मेरी छोटी बहन बनाती थी तो उनका, और जब मेरी भाभी बनाती हैं तो उनका टेस्ट, हर हाथ का अपना जायका होता है। वो कहते हैं ना, हाथ में जायका वाकई होता है। ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, हर हाथ में जो है ना अपना उसका जायका अल्लाह मियाँ ने दिया है। खैर जी, यहाँ पे आप देखिए मैंने थोड़ी देर ना चिकन को डाला और उसे ना मैंने भुनाई नहीं उसकी की, उसे थोड़ी देर बस मैंने स्टर किया है और उसके बाद मैंने उसे ढक के छोड़ दिया, क्योंकि इसमें ज़्यादातर पीसेस जो है ना वो बोनलेस के थे। और बोनलेस हमें चाहिए था। और बोनलेस पीसेस अगर आप बिना ढके पकाएं ना तो वो चिंगम बन जाते हैं, तो इसलिए ना इसको ढक के पकाना चाहिए। तो मैंने उसे थोड़ी देर तकरीबन 10 से 15 मिनट तक ढक के पकाया। उसके बाद मैंने हल्की सी उसकी भुनाई की है और जो बोनलेस पीसेस थे ना वो निकाल लिए हैं। क्यों निकाले हैं वो जी आगे चल के आपको बताते हैं। बाकी जो है ना चिकन, अच्छा यहाँ पे मेरे पास तकरीबन 1 किलो चिकन था, 1 किलो से थोड़ा सा ज़्यादा था, ज़्यादा नहीं था। तो इसको ना हमने बोनलेस इसमें से निकाल लिया। बाकी जो पीसेस बचे हैं ना, हड्डी वाला गोश्त है, कुछ थोड़ी बहुत बोनलेस भी हैं, तो इनमें ना फिर मैंने अरबी डाल दिया। अच्छा यहाँ पे आगे, क्योंकि चिकन भी गल चुका है और अरबी भी 70% तक ऑलरेडी कुक्ड है, तो ज़्यादा जहाँ पे काम हमारा बचा नहीं। जस्ट हमने इसको मिक्स करना है, थोड़ी देर ढकेंगे और इसकी भुनाई करेंगे थोड़ी सी। उसके बाद क्योंकि हमें ग्रेवी वाली पसंद है तो मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, तकरीबन 2 कप, और जो कसर रह गई है ना वो भी पूरी हो जाएगी। थोड़ी देर से पका लेंगे और पानी भी, मतलब कि ग्रेवी भी पक जाए हमारी, और ये जो सारी चीज़ें हमने मिक्स की है इनका टेस्ट फ्लेवर भी जो है एक ना, हो जाए, हाँ मतलब कि जी, सारा जो है ना जायका रच बस जाए, हर एक फ्लेवर मतलब कि हर एक बाइट में आना चाहिए। हाँ जी। और जो थोड़ी बहुत कसर रह गई है ना अरबी में या चिकन में, वो भी हो जाएगी। तो बस हमने ना इसे तकरीबन 2 कप पानी के ऐड किए हैं। उसके बाद आप नमक मिर्च टेस्ट करें। मैंने भी नमक एडजस्ट किया था, क्योंकि मैरिनेशन के हिसाब से जो नमक था ना वो परफेक्ट था, लेकिन जब हमने उसमें अरबी ऐड की है तो नमक कम हो गया था। तो फिर हमने नमक, अगर पहले ही हम ज़्यादा कर देते ना तो फिर वो चिकन वाले पीसेस में नमक ज़्यादा हो जाना था। और तो अरबी बिल्कुल फीकी लगती। हाँ जी, तो हल्का सा पानी ऐड करके इसे हल्की आंच पे मैंने छोड़ दिया था और फिर मैं बनाने लगी थी रोटियां, और मानो इधर लग गई थी अपने काम पे। यहाँ पे हमने क्या किया था, 1 कप ऑयल हमने फ्रीज़र में रखा था।
और 2 अंडे, इनको भी तकरीबन 10 मिनट तक हमने फ्रीज़र में रखना है ताकि ये अच्छे खासे ठंडे हो जाएँ। बिल्कुल चिल। हाँ जी, घर पे जब भी आप मेयोनीज़ बनाने लगें, ये एक स्टेप जो है ना आपने ज़रूर फ़ॉलो करना है, क्योंकि जब भी हम इसे ब्लेंड करने लगते हैं ना, तो हमें क्या चीज़ बॉदर करती है कि ये चीज़ें गर्म हो जाती हैं। और थोड़ी देर बाद जो है ना, क्योंकि कंटिन्यूअसली चलना होता है ब्लेंडर ने, तो थोड़ी देर बाद ना वो गर्म हो जाती हैं और फिर जो है ना वो प्रोसेस जो है हम करना चाह रहे होते हैं वो रुक जाता है। और फिर जो है ना जिस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए होती है ना, वो बड़ी मुश्किल से मिलती है। तो हमने क्या करना है, इनको पहले ठंडा कर लेना है। तो फिर जब तक ये गर्म होंगे तब तक इनके सारे पार्टिकल्स जो हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे, अच्छा फॉर्म बन जाएगा। हाँ जी, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, सबसे पहले 3 से 4 जवे लहसुन के, उसमें जाएगा सिरका 2 चम्मच और उसी में हमने डाल देने हैं 2 अंडे। डाल के सिर्फ़ इन 3 चीज़ों को आपने पहले अच्छे से ब्लेंड करना है। उसके बाद हमने यहाँ पे ना, हमारे पास जो है ना छन्नी है चाय वाली, उसके पीछे वाला कैप जो है ना वो हमने लगा लिया। आपके पास कोई बॉटल हो तो वो यूज़ कर लें, ताकि हल्का-हल्का ना थोड़ा-थोड़ा करके आपने इसमें ऑयल शामिल करना है। ये जो ऑयल है ना, कम से कम हमने 4 से 5 दफ़ा में थोड़ा-थोड़ा करके शामिल किया है। और अगर आपके पास कोई बारीक ढक्कन वाली जिस तरह की सॉस वाली बॉटल्स होती हैं, उनसे डालें तो आप बस धार की सूरत में डालते जाएँ और ब्लेंड करते जाएँ, तो वो फटाफट से हो जाता है। वो जल्दी हो जाता है हाँ इसकी जी, निस्बत। जब ये फ़ॉर्म में आने लगे तब आपने इसमें आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच चीनी और हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगा ब्लैक पेपर पाउडर, और अगर आप चाहें तो चिली फ्लेक्स शामिल कर सकते हैं। हमने नहीं डाले थे, हमने सिर्फ ब्लैक पेपर पाउडर डाला था। अगर आपके पास हो तो ऑरिगेनो ज़रूर शामिल करें, उसका बड़ा ज़बरदस्त टेस्ट आता है, लेकिन हमारे पास नहीं था। तो हमने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया। आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सा हमारा जो है ना वो वाइट सॉस जो मेयोनीज सैंडविचेज़ में या होममेड। फिर शवारमा, ये एक्चुअली ये शवारमा सॉस है। जो शवरमे में यूज़ होता है ना, ये वो वाला सॉस जो है वो बन के रेडी है। बहुत ही मज़े का होता है। इसमें गार्लिक का फ्लेवर जो है ना बड़ा ज़बरदस्त आता है, और एक इसको बड़ी ज़बरदस्त सा वो तीखा सा हल्का सा टेस्ट देता है, जो बड़ा मज़े का लगता है। तो यहाँ पे हमने केचप भी मंगवा लिया था। अच्छा, ये जो चिकन सैंडविच है ना, ये नासिर के लिए बन रहे हैं। हाँ जी। नासिर माशाल्लाह से कल से आया हुआ है, और पिछली दफ़ा ना उसने कहा था, मम्मा मैंने ना चिकन सैंडविच खाना है। और उस दिन पता नहीं हमारे क्या था, हमारे गांव में चिकन ही नहीं मिल रहा था हमें, और उस दिन भाई ने जाना भी था। उसी दिन उसने जाना था और उसी दिन उसने फरमाइश की, लेकिन बन नहीं पाया, हो नहीं पाया। और इस दफ़ा मैंने सोचा हुआ था कि जैसे ही वो आएगा ना, मैंने उसे बना के देने हैं ज़रूर। तो जी यहाँ पे हम ना बना रहे थे चिकन सैंडविचेस, क्योंकि कराची में ना वो गोश्त वगैरह बिल्कुल नहीं खाते, वो क्योंकि कहता है रिस्क नहीं लेना रिस्क नहीं मुझे। लेना, पता नहीं वहाँ पे क्या। और ज़ाहिर बात है, मेरे भाई लोग भी वहाँ पे रहते हैं ना, तो वो भी चिकन सिर्फ इस्तेमाल करते हैं। वो भी वो कहते हैं कि मैं खड़े होके ना, खुद ऊपर खड़े होके हलाल करवाता हूँ, फिर जो है ना मैं लेता हूँ। बना और हुआ गोश्त बना ऑलरेडी हुआ वो नहीं गोश्त जो है ना लेते। वो नहीं लेता। तो यहाँ पे अभी ये लोग तो मेस से खाना खाते हैं, तो इसलिए ये ना फिर रिस्क ही नहीं लेते। तो फिर घर जब आते हैं दोनों बाप बेटा, तो मेरी कोशिश ये होती है कि जिस चीज़ की ये फरमाइश करें ना, मैं ज़रूर पूरी करूँ। तो यहाँ पे हमने चिकन जो था ना, मैंने निकाल के दिया था वानों को, उसके इसने रेशे कर लिए। और उसके बाद एक जो है साइड पे एक मतलब कि स्लाइस पे हमने लगाना है वाइट सॉस, और दूसरे पे हमने केचप लगाना है। अगर आप चाहें तो ज़्यादा स्पाइसी कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट था। मतलब कि माइल्ड से स्पाइसी थे, ना बहुत ज़्यादा थे ना बहुत ही कम थे, ठीक मतलब था। कि जितना मतलब कि नॉर्मली होता है ना क्लब सैंडविच से, उससे तो थोड़े ज़्यादा तीखे थे, क्योंकि हमें जो है वो थोड़ा मसाला चाहिए क्योंकि होता हमने है। पहले मैरिनेशन की हुई थी घर के मसालों से, तो हमने वो बॉइल्ड था। तो नहीं ना ऐड किया जो फीका लगे हमें, ये यही अच्छा लगता है। तो बस जी इसी तरह से हमने सारे सैंडविचेस रेडी कर लेने हैं, और सैंडविच इतने मज़े के बने थे। साथ में इन्होंने ढेर सारा मेयोनीज़, और मैं इनसे कह रही थी इतना सारा यो अच्छा। पहले घर पे जब आता था ना मेयोनीज़, तो ये लोग जितना भी खाते थे, क्योंकि मुझे पता नहीं होता था कि लेकिन जब से मैंने घर पे बनाना शुरू किया ना, तब से मुझे पता है कि ये टोटली ये ऑयल है। इंतहाई ज़्यादा ऑयल। तो मैं ना बहुत मना करती हूँ इनको कि ठीक है कभी कभार के शौक पूरा कर लें, लेकिन ये कोई खुराक नहीं है। और आपने देखा ही होगा हमारे घर में, हमारी रेसिपीज़ में बहुत कम ये सॉसेस वगैरह यूज़ होते केचप हैं। मेयोनीज ना के बराबर आते हैं हमारे घर हाँ में। जी, लेकिन अभी जब नासिर ने खाना था, तो मैंने बना लिया कि चलें कभी कभार चलता है। तो यहाँ पे केचप और मेयोनीज़ को मिला के मानो ने थोड़ा सा सॉस जो है ना वो रेडी कर लिया था, और ये ताकि डिप मुझे इतना कोई पसंद है ना, कोई भी चीज़ हो मैं उसके साथ
ये बनाना पसंद करती हूँ। ये बड़ा मज़े का लगता है। हाँ जी, तो यहाँ पे देखें जी मज़ेदार से सैंडविचेस रेडी हैं। आप चाहें तो ये रेसिपी ट्राई करें घर पे और बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही मज़े की बनती है। अच्छा, यहाँ पे आपको एक मैं और ख़बर देना चाहूँगी कि हमारी जो अरवी है ना, वो डन नहीं हुई थी हो नहीं पाई थी। क्योंकि गैस चली गई थी और इस वजह से ना फिर वो तो रह गया। अच्छा, मानो ने ना वो प्रेजेंटेशन बनाई, मुझे दिखाया, मुझे पसंद नहीं आया। मैंने कहा नहीं जी, इस तरह से नहीं। करा दी मैं। हाँ जी, तो ये फिर वालों ने ना दूसरी तरह से इनको सर्व कर लिया। कहती हुन सही है। मैं कहा हाँ जी हुन सही है। कहते हैं मतलब क्या तुमने कांटे बना के उन्हें खड़ा कर दिया, मेरे रास्ते में कांटे बिछा रही हो। मैं कहा नहीं अम्मा जी। कहते ना फिर इन्होंने सीधा पदरा करके रख। फिर जी जब नासिर को दिए तो माशाल्लाह उसे इतने पसंद आए, इतना खुश हुआ और मानो रोती रह गई। कहती ना मेरे से सैंडविच आए। इसने बाद में अपने लिए बर्गर बनाया, वो बर्गर भी उठा के खा गया। मैं ना बन अभी बना रही थी, मैंने बन मंगवाया, अभी उसे असेंबल किया, कट भी नहीं किया और आंधी आ गई। मैं फ़ौरन से उठ के चीज़ें समेटने लगी, उतने में मुझे खबर आई भाई तेरे वाला भी खा गया। मैं कहा भाई जी खैर है। कहता हुन मेरे अगे पिया सी, अपना हिस्सा मैं खादा, दूजा मैं वो खादा जेड़ा मेरे अगे तुसी छड़ के उठ गए सो। उसने कहा कि शायद मेरे लिए रख के गए हैं तो वो खा गया। माशाल्लाह से मतलब कि उसे पसंद आया था और हाँ बड़ी खुशी होती है जब बच्चों को कोई चीज़ पसंद आ जाए। अच्छा, यहाँ पे अभी ये है नेक्स्ट डे और अभी सुबह हैदर का ने वक्त कंघी है। नहीं की थी। सुबह का वक्त है और हैदर यहाँ पे ना बिस्तर जो है ना वो फोल्ड कर रहा था और मानो ना उसकी वीडियो बनाने लगी और वो पर्दा कर रहा था क्योंकि उसने अभी कंघी नहीं की थी, वो जस्ट उठा था और वो बड़ा कॉन्शियस है इस मामले में कि जब मैंने कंघी ना की हो ना तो मैंने बाहर जाना, ना मेरी वीडियो बनाया करो, ना मैं किसी के मत्थे लगना जाए। हाँ जी, और कोई आ जाए तो वो फौरन से कमरे में चला जाएगा या वॉशरूम चला जाएगा। हाँ, और ये हाल है उसका। ये आदत सिर्फ मेरे हैदर में है, बाकी सारे बच्चे मेरे आलसी पोडरी। अच्छा, यहाँ पे ना नासिर ने आज जाना था मुल्तान काम के सिलसिले में, तो वो Actually, तैयारी काम कर रहा देखने था, जाना है। इसीलिए ना हम सुबह सुबह उठ गए थे। अच्छा, हमें इसने कहा था मैंने ना सुबह सुबह जाना, 4 ਵਜੇ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ 4 ਵਜੇ ਦੀਆਂ ਉੱਠ ਕੇ ਬੈਠੀਆਂ। ਅਸੀਂ 3:30 ਦੀਆਂ ਉੱਠ ਕੇ ਬੈਠੀਆਂ। 4 ही मुझे सुते हैं। हालांकि रात को मौसम बड़ा अच्छा हो गया था, आंधी बहुत वगैरह के अच्छा। बाद ना हवा चल रही थी और इन गर्मियों में पहली दफ़ा हुआ कि बिना पंखे के हम लोग रात को सोए हैं। इतने सुकून से हमें परवाह सोए भी हैं, नहीं थी। लेकिन वही फिक्र थी मुझे कि कहीं मुझे देर ना हो जाए और इसको काम से लेट ना हो जाए। तो मैं सुबह 3 बजे उठ के फिर मैंने ना उठाया इसे, मानो भी उठ गई कि हम इसे जो है, क्योंकि मुझ में ना जब मैं सुबह उठती हूँ मुझ में इतनी हिम्मत नहीं होती मैं इनके साथ खप के ना इनको उठा सकूँ। मैं फिर मानो से कहती हूँ कि उठ पो, क्योंकि मानो एक आवाज़ से जग जाती है। नहीं तो फिर सराहना सुट देने और चले तो फिर रोटी पैना। हाँ, फिर ड्रोन हमला करती हूँ मैं सीधा तकिया जो है फेंकती हूँ क्योंकि ये 2-4 पाइयाँ छोड़ के सोती है। तो फिर जी इसे उठाया और इसने नासिर को उठाया। अभी ये जी जा रहा था काम पे और अच्छा, उस वक्त ये नहीं उठा, मुझे कहता है बड़ी जल्दी उठा देता जे। फिर 5:30 उठाइएगा, फिर 5:30 उठाया, फिर जी उठते मैंने कहा तेरी फिक्र में ना मुझे नींद नहीं आई और अभी तुम उठ नहीं रहे। खैर जी फिर उठा। अच्छा, यहाँ पे मानो से मैंने कहा था कि आज ना मुझे वो पानी बना के दो ज़ीरे वाला, मेरा बड़ा दिल कर रहा था क्योंकि मतलब कि अम्मी अपने कावे तू उदास हो गए सन। उदास हो गई क्योंकि काफ़ी दिन हो गए, गर्मी इतनी चल रही थी ना कि मैंने पानी वगैरह पीना छोड़ दिया था। आज मौसम अच्छा था तो मैंने कहा आज कहवा बना दो, तो फिर मानो ने उसी वक्त जो है ना वो ये चीज़ें सोख करके रखी सुबह मैंने कहा जब तक गैस आएगी तब तक हो ही जाएगा। तो जी यहाँ पे अभी जो है ना सालन आपको दिखा रही थी कि ये अभी जो है ना हमने डन किया। वैसे रात को मतलब कि जो है कुक हो गया था, लेकिन वो मतलब कि घी वगैरह अभी सेपरेट नहीं हुआ था, वो जो लुक मतलब क्या आती है भुना नहीं था। तो खैर बच्चों ने वैसे भी खा लिया था, रात को भी हम लोगों ने खाया है, लेकिन ये है कि प्रेजेंटेशन नहीं ली थी। हमने कहा चलिए सुबह कर लेंगे, लेकिन बच्चे इतने भूखे थे उन्होंने कहा जी सानू दो अच्छी खा लें, कोई मसला नहीं। और वो गल गया क्योंकि चिकन भी गला हुआ था। बस ये था कि वो जो जैसे ग्रेवी हमें चाहिए थी ना वो नहीं हुई थी। तो जस्ट जी हमने यहाँ पे अभी जो है सुबह का नाश्ता बन रहा है, पराठे बने हैं, अभी मेरे लिए खुश्क रोटी बन रही है और फुल्का मतलब कि खुश्क रोटी कहती हूँ मैं तो। अच्छा, खाया मैंने पराठा था। हाँ जी, क्योंकि ये जो पहला पराठा मैंने तला, ये देख के मामा की नीयत खराब हो गई थी, कह रहे मैंने कुरकुरा जो पराठा दे दे ताज़ा गर्मा गर्म। क्योंकि अरवी गोश्त का सालन इतना मज़े का बना था, यकीन माने बड़ा ही मज़े का बना था। अच्छा, जब चिकन को मैरिनेट करते हैं ना उसका जायका 100 गुना बढ़ जाता है, मुझे ऐसा लगता है। वैसे जब बनाते हैं जितने मर्ज़ी मसाले उसमें ऐड करते हैं, लेकिन वो टेस्ट जो मैरिनेशन से आता है ना वो नहीं आता, चाहे आप जो भी कर लें।
यहाँ पे जी ये फाइनल लुक है हमारे सालन की, अरवी गोश्त की। अच्छा मैं आपको बताऊँ, अगर आपने वही हमने तो इस तरह से बनाया इसको क्योंकि हमने साथ में सालन भी बनाना था। लेकिन अगर आप सिर्फ सैंडविच की रेसिपी बनाना चाहते हैं तो आपने चिकन को मैरिनेट करने के बाद फ्राइंग पैन में थोड़े से ऑयल के साथ ना आपने जस्ट उसे स्टीम कर लेना है और 10 से 15 मिनट लगेंगे, स्लो आंच पे उसे आप कुक करें, वो हो जाएगा। उसके बाद उसको आप श्रेड कर लें और जिस तरह से बाकी हमने बनाए हैं सैंडविचेस इसी तरह बनाए, बड़े मज़े के बनेंगे। मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। यहाँ पे जी हमने नाश्ता कर लिया था और अभी मानो मेरे लिए बना रही थी चाय, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ सुबह के वक्त मैं चाय पीती हूँ, बाकी जो है ना चाय पीना हमने छोड़ दिया। लेकिन सुबह सुबह जो है ना एक दफ़ा जो है ना चाय के दर्शन कर लेते हैं, ताकि बाकी का दिन जो है ना गुजारना थोड़ा आसान हो जाए और अगले दिन तक जो है ना बिना चाय के गुजारा हो जाए। वरना फिर इसकी याद में ना मैं खोई रहती हूँ कि हाय आज चाय नहीं पीती, हाय आज चाय नहीं पीती, सारा दिन मेरी यही टेंशन होती है फिर। तो खैर जी यहाँ पे अभी चाय बन गई थी, चाय पियेंगे और कल मिलेंगे आपसे इंशाल्लाह नए व्लॉग के साथ, नई वीडियो के साथ, किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ, ढेर सारी गपशप के साथ। अगर आपने मानो के चैनल का विज़िट नहीं किया, जिसने अभी तक वो चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया या विज़िट नहीं किया, वो चैनल भी विज़िट करें, उसको भी ढेर सारा प्यार दें। चलें जी कल मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।